दोस्तों, सर्दियों का मौसम चल रहा है और ऐसे में बच्चों को अस्थमा की भी दिक्कत होती है। तो बच्चों को सांस लेने में दिक्कत आती है, सर्दी खांसी होता है। तो एक मैं आपको आसान सा घरेलू उपाय बताता हूँ। छोटी पिप्पली पंसारी की दुकान पर आपको ये मिलती है। इस पिप्पली को आप अच्छे से बारीक पीस कर अपने पास रख लीजिए और बच्चे को 1 चुटकी या 2 चुटकी मात्रा में शहद में मिलाकर दिन में 2 से 3 बार बच्चों को चटाइए। आप देखेंगे कि इससे बच्चे की जो अस्थमा की दिक्कत है उसमें आराम मिलता है और बच्चों को सर्दी खांसी से राहत मिलती है। ये एक छोटा सा उपाय आपको बहुत लाभकारी सिद्ध होगा। आप इस आसान से घरेलू उपाय को अपनाकर अपने बच्चे के अस्थमा को कम कर सकते हैं। जय हिंद।